ऐसे जंगली जानवर जिन्हें लोग पालतू बनाकर पाल रहे हैं। सबसे पहले इजराइल की रहने वाली एक 8 साल की बच्ची ने एक 12 फीट का सांप पाल रखा है। इस उम्र में मैं छिपकली से भी डरता था। एनीवेज ये बच्ची इस सांप के साथ ही खेलती है और दोनों साथ में नहाते हैं। बच्ची की मम्मी का कहना है कि ये हमारे लिए बिल्कुल नॉर्मल सी बात है, बाकी मुझे तो लग रहा है कि ये इसकी सौतेली बेटी है। फ्लोरिडा में एक वुमेन ने एक एलिगेटर पाल रखा है जिसे ये अपने बच्चे की तरह समझती है और उसका नाम रखा है रेम्बो। इसे ये कपड़े पहनाती है, मस्त चश्मा पहनाती है और दोनों साथ में मोटरसाइकिल राइड करते हैं। और तो और ये सोते भी साथ में है। रेम्बो नहीं, मुंह है मेरा वो रेम्बो।